कन्हैया कैसर के भजन गीत और सुंदर सुंदर स्वर लहरी के आनंद का लाभ उठावे इसी मंगल कामना के साथ। जय जय सीता। बड़े बहादुर ये जो भी हैं दोनों किलो मुस्क चढ़ाए सोटा सारे दिल को ढाके ओंधा पड़े धरन में जाए। पहले तो एक लाय आया था अब ये दो और पड़े दिखलाए एक तीसरा और खड़ा है अपना सोटा रहा उठाए। ये योगी तो गजब के बहादुर भैया योगी है या यम के दूत चारों सिरों को बांध लिया। पहले तो अकेला था अब तो तीन तीन हैं। चलो भैया चला विजय सिंह फिर हंसा पर पलकी देर लगाई ना लगा बराबर जब हंसा के अपना सोटा दिया चलाए बीच खोपड़ी में जा बैठा हंसा पड़ा धरन पर जाए मुस्क बांध ली फिर हंसा की उसको कैद लिया करवाए बांध के दे दिया है जवानों को चौड़ा खड़ा खड़ा पछताए धीरा ताहर दोनों देखे पर कुछ पार बताती ना है। सुन लो सुनने वाले आला की कैसेट तैयार देश राज हैं गाने वाले लिखा भुजरियों का सब सार दुबे अशोक निवाड़ी बारे जिनने किया बड़ा उपकार कलाकार सब किए इकट्ठे मरकस पर दे दी झंकार ढोलक पर हैं बब्बू भैया जिनकी ढोलक है सुरदार प्रस्तुत करें कन्हैया कैसेट लइयो जाके खुले बाजार दीपक सेठ हैं झांसी वाले करते हैं कैसेट व्यापार भूल न जाना लेने वाले असली नकली का कर ध्यान हर चरणन में चित्त लगा कर सुन में भान सिंह चौहान। चला विजय सिंह फिर अकबल पर गुस्सा भरा बदन में जाए फिर ललकारा है अकबल को और दुश्मन को हो होशियार तुमने जाना है अपने मन में हमरी कोई बराबर ना है एक जवान से एक ही लड़ता एक पर चढ़े चार तुम यार सोटा मारा विजय सिंह ने वही अकबल के बैठा जाए अकबल गिर गया है धरती पर विजय सिंह ने लिया दबाए मुस्क बांध ली है अकबल की उसको देख लिया करवाए ब्रह्मा पदम सिंह दोनों देखे दोनों खुशियां रहे मनाए जिस दम बांधा था अकबल को ब्रह्मा पदम सिंह रहे लखाए गुस्सा खा करके ताहर ने अपना हाथी दिया बड़ा हाथी भूल दिया एकदम से गुस्सा रहा बदन में छाए। वीर सिंह आगे को बढ़ गया और चौड़ा पर पहुंचा जाए घुमा के मारा है चौड़ा को चौड़ा ले गया जान बचाए इधर उधर को चौड़ा देखे कुछ भी पार बसाती ना सोंटा लग गया वह घोड़े के घोड़ा गिरा जमी पर जाए ताहर चढ़ गया धीरा धोरे अब मैं चढ़ूं कहां पर जाए चौड़ा चढ़ गया है घोड़े पर पलकी देर लगाई ना इंदर मार रहा जवानों को विजय सिंह रहा गिरा मार मार के दल फूला सा दिया बिछाए वीर सिंह आगे को बढ़ गया और धीरा पर पहुंचा जाए ताहर धीरा दोनों हाथी कैसे सोटा दे चलाए योगी देखा जब धीरा ने गुस्सा भरा बदन में जाए अंकुश मारा जब हाथी के वीर सिंह पर दिया बढ़ाए फिर ललकारा है ताहर को और चौड़ा से कहा सुनाए कैद करा कर तुम चारों की रन से भागे पीठ दिखाए फिर ललकारा है तिरथी से सब जवानों से कहा सुनाए गर्दिली की जितनी पलटन एकदम कमर बंद हो जाए जब ये बात सुनी राजा की सब लड़ने को हुए तैयार हाथी चढ़ैया चढ़े हाथी पर और घोड़ों पर चढ़े सवार। ये क्या सुन रहा हूँ मैं चौड़ा उन चार वीरों को तुम फिर से कैद कराकर चले गए हमारी खास सेना तैयार की जाए मैं खुद देखता हूं उन तीन फरिश्तों को। भैया चौड़ा ये क्या हो रहा है हम तो युद्ध हारते ही जा रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ये आग माहिल की लगाई हुई लगती है। सपनी मामा चलो महाराज युद्ध भूमि में पहुंच चुके हैं चलो हम भी चलते हैं चलो।
गरज के बोलायो ब्रह्मा से छत्री सुन ले कान लगा। जो जो चीजें हमने मांगी क्यों ना दी तुमने पहुंचाए। चंद्रावल का डोडा दे दे वरना जान बचेगी ना है। जान के ससुरा तुझे छोड़ा है नहीं मैं देता सीस उड़ाए। कर जा ब्रह्मारण खेतों में दुश्मन तेरा बुरा हो जाए। मैं तो शर्म आपकी करता तुझको शर्म या होती ना। और फिर का समय है तो भी तूने हमारी मांगे पूरी नहीं की। अब चंद्रावल का छोरा हमारे सामने इसी वक्त लेकर आ। अरे पृथ्वीराज, ये संयोगता का स्वयंवर नहीं, चंद्रावल का लड़ाई का मैदान है मैदान। इसीलिए तो तुझे छोड़ रहा हूँ, तेरी जान बख्श रहा हूँ। जिस प्रकार संयोगता उठाकर लाया था वैसे ही चंद्रावल को उठाने आऊंगा। ये कन्नौज नहीं महावा है, महावा आला उदल का गढ़। यहाँ पर इनको लड़ता छोलो आला बोलो उठा ललकार। फिर की चढ़िया नौ लख दल से ब्रह्मा की ना पार बसाए। सुनकर बातें नरियाला की सबने डंडे लिए उठाए। सारे चल दिए रन खेतों में जोगी भरे गुस्सा में खाए। भैया उदल। हाँ भैया। ये पृथ्वीराज चौहान अपनी मूछों पर ताव दे देकर ब्रह्मा को ललकार रहा। तो चलो भैया, उसकी तलवार जैसी मूछों को काट देते हैं, ताव देना भूल जाएगा। जय बाबा गोरखनाथ। जय बाबा गोरखनाथ। अली गोल में गया विजय सिंह अपना सोटा रहा घुमाए। पृथ्वीराज को गुस्सा आया अपना देगा दिया जलाए। ढाल अड़ा दी है ब्रह्मा ने देगा टूट ढाल पर जाए। अपने पर आए बना है किसी खबर किसी की ना। वीर सिंह गर्जा खेतों में जिसको मार की मार सुहाए। सारे डोले सुने रह गए वहाँ पर कोई रहा है ना। चौड़ा पहुँचा है डोलों में कहारों को दिया मार गिरा। अपने कहार बुला कर जल्दी पलकी देर लगाई ना। डोलों को वहाँ से उठवा कर लेकर चला चौड़िया राय। मेरे जावा सिपाहियों, दुश्मन को जान से मारो और डोला छिना लो और उसको कंपू में पहुँचा दो। जो आज्ञा महाराज। इसके मुंह पर पट्टी बांध दो और इसके हाथ बांध दो। पेड़ों में आकर पहुंचा डोले धरे वहां पर जाए। उदल मारे आला मारे लाखन मारे हाथ घुमाए। मार मार के एकत कर दी दल पूरा सा दिया बिछाए। ये तो वही चौकी लगते हैं जो तुम ही मांगने आए थे। ये युद्ध क्षेत्र में क्या करते हैं अभिलाष? आज हम तुझे सबक सिखाएंगे। दूसरे की बेटियों पर नजर डालना, उसका अंजाम हम तुझे सिखाएंगे। पृथ्वीराज संभल कर बैठ, आज तेरा अंत निकट है। तेरा पाला जोगियों से खड़ा है, संभल जा। मेरा अंत देखते हैं, मेरा अंत की आप लोग निकल। जय भद्रकाली। जब ललकारा दुश्मन डोल का गया लेवाए। जल्दी जाकर उनको घेरो फिर ये वक्त मिलेगा ना। सारा काम हो गया चौपट मुँह पर नाक रहेगी ना। इतनी सुनकर सारे भागे
पछेड़ों में पहुँचे जाए, जाकर फैल गए फौजों में दीनी मारी मार मचाए, ऐसा मारा सब जानों को वहाँ से भागे जान बचाए, छीन के डोला पृथ्वीराज से अपने लाए साथ लेवाए, डेरे तंबू राशन छोड़ा धांधू सुन लो कान लगाए, सब पर कब्जा हुआ ब्रह्मा का पंचो सुनियो कान लगाए, पृथ्वीराज बोला धांधू से अब तुम सुन लो कान लगाए, सारा राशन वहाँ पर रह गया भूखे जवान सभी मर जाए, करो खुशामत तुम ब्रह्मा की डेरे राशन लाओ ले बाय, इनको हम हरगिज नहीं देगा कहना मान तुम्हारा जाए, इतनी सुनकर धांधू बढ़ गया और ब्रह्मा पर पहुंचा जाए। धांधू हमारी फौजों को दिल्ली तक जाना है, सुना है कि तुम्हारे मुखबे वाले रिश्तेदार हैं, जाओ हमारी फौजों के पास कुछ भी खाने पीने को नहीं बचा है, मुखबे जाकर थोड़ा सा रसद ले आओ जिससे हमारी फौजें दिल्ली तक जा पाए, क्योंकि मैं तो नहीं जा सकता, मेरी तो पूछे ही नीचे हुई है। धांधू जी महाराज, धांधू मैं जाता हूँ, जाओ धांधू। धांधू कहने लगा ब्रह्मा से भैया सुन लो कान लगाए, सारी फौजें भूखी मर जाए, जो राशन यम मिलेगा ना, जो तुम मुझको आज्ञा दे दो डेरे राशन जाऊं ले बाय, इतनी सुनकर ब्रह्मा बोला बस की बात हमारे ना है, और ये सामान दे तुम्हें जोगी उनसे जाकर मांगो जाए। अरे धानू तुम? हाँ नातेदार मैं। कहो कैसे आना हुआ? भैया थोड़ा राशन चाहिए, वरना सेना भूखों मर जाएगी, दिल्ली दूर है। तो महोबा बात समझ कर चले आए। ब्रह्मा जीत का सारा श्रेय जोगियों को जाता है, लूट का सारा माल जोगियों के पास है, इसमें मेरा कोई अधिकार नहीं है, जाओ उनसे जाकर मांगो। धांधू आया आला दोरे हाथ जोड़ कर कहा सुनाए, डेरे राशन हमको दे दो नहीं सारी फौज भूखी मर जाए, आला बोला नर धांधू से जल्दी से ले जाओ उठाए, नहीं अब आग लगा दूंगा डेरों में फिर तुम ले जाने के ना, इतनी सुनकर धांधू चल दिया और डेरों को गया लेवाए। महाराज की जय हो, महाराज की जय हो, महाराज विनती लेकर आया। बोल बालक क्या कष्ट है तुझे, तेरा हर अरमान पूरा होगा गुरु गोरखनाथ की कृपा से। महाराज थोड़ा सा राशन चाहिए, वरना सारी सेना भूख से मर जाएगी, दिल्ली बहुत दूर है। ठीक है बेटा जल्दी राशन ले जाओ, वरना हम डेरों में आग लगा देंगे, फिर तुम कुछ नहीं ले जा पाओगे। जा फौरन राशन ले जा, दिल्ली वाकई दूर है। महाराज की जय, महाराज की जय हो। जय बाबा गोरखनाथ। अब रुचि हुई तो क्या फायदा ताव देने से। महाराज की इज्जत खाक में गिर गई, मैं तो पहले ही कहता था ये माहिर की ही चाल है। एकदम काम बिगड़ गया, मेरी शुभ वाली दोनों आंखें क्यों नहीं फड़क रही। दीना कूच कराए,
गीत के बाजे को बजवा कर सारे खुशियाँ रहे मनाए। भाग गया पृथ्वीराज, उसे तो भागना ही था। आज पर सीधा दिल्ली जाएगा। अरे बहादुर बंदे थे, साले मूर्ख आके भाग गए। पृथ्वीराज को अपनी तलवार जैसी मूंछ को बड़ा घमंड था। आज मैंने उसकी मूंछ को काट दिया है। पृथ्वीराज तुम दबा कर भाग गया। रड़ दिया। बोला फिर ब्रह्मा से जोधा, सुन लो कान लगाए, परमेश्वर ने इज्जत रख ली, अब तुम देर लगाओ ना। डोले ले लो अब यहाँ से और सागर पर पहुँचो जाए, चंद्रावल की सरे भुजरिया हम भी जावे कूच कराए। इतनी सुनकर ब्रह्मा बोला बाबा सुन लो कान लगाए, जो तुम मोहबे में नहीं आते बचती जान किसी की ना। नर ब्रह्मा ने हुक्म सुनाया, बाजा तो रथ दिया बजवाए, पच पेड़ों से डोले उठाए, सागर ताल पर पहुँचे जाए। डोलों में से सखियां उतरी, पल की देर लगाई ना, चंद्रावल ने पूजन की ना, अपनी भुजरियां गई फिराए। विजय सिंह और बीर सिंह, देखो बहन चंद्रावल कितनी खुश नजर आ रही है। भैया उदल, तनिक धीरे से बोलो, कहीं बहन चंद्रावल हमारी बातें ना सुन ले और हमारा भेद ना खुल जाए। इतनी सुन चंद्रावल बढ़ गई, सिर आला के धर दी जाए, झोली उठाई नरियाला ने, मोहन माला दी पकड़ाए। फिर जा पहुंची है उदल पर, उसके सर पर धर दी जाए, तोरण कड़े दिए उदल ने, चंद्रावल को दिए थमाए। चली चंद्रावल फिर आगे को, और लाखन पर धरी जमाए, पहुंची दे दी नर लाखन ने, पल की देर लगाई नाय। दही अंगूठी नरेंद्र ने, मोती लड़ी वीर सिंह राय, कंगन दे दिए विजय सिंह ने, और भुजरियां ली धरवाए। भैया लड़ाई समाप्त हो चुकी है, अब यहाँ से चलें। भाई प्रस्थान तो करना ही है। ध्यानमग्न साधु महाराज जागो। मैं जाग ही रहा हूँ और आपके हृदय की बात भी समझ रहा हूँ। प्रणाम महाराज। सदा खुश रहो कन्या। लो बेटी मोहन माला स्वीकार कर। प्रणाम महाराज। खुश रहो बेटी, ये लो बेटी तोरण कड़े ग्रहण करो। आशीर्वाद दीजिए महाराज। खुश रहो बेटी।
आशीर्वाद दीजिए महाराज। आयुष्मान पुत्री, हाथ जोड़कर ब्रह्मा बोला, बाबा सुन लो कान लगाए, धुनी लगाओ गड़मोबे में, यूं ब्रह्मा ने कहा सुनाए, कुछ दिन ठहरो गड़मोबे में, कमती किसी बात की ना, अब हम जावे हरिद्वार को, बद्रीनाथ में पहुँचे यार, इतनी कहकर चले बना पर, वहाँ से दीना कूच कराए। साथियों, प्रातः काल हो गया, गोधूली वेला हो गई और ये धुनी भी ठंडी हो गई और हमारा उद्देश्य भी सफल हो गया। गुजरिया सिर गए, अब हमें यहाँ से प्रस्थान करना चाहिए। जो आ गया भैया। जय बाबा भोलेनाथ की। जोगी बाबा की जय हो, जोगी बाबा की जय हो। खुश रहो बच्चा। बाबा कहाँ जा रहे हैं आप? हम बद्रीनाथ जा रहे हैं। कुछ दिन और महोबा में रुकिए, यहाँ पर आपको किसी भी बात की तकलीफ नहीं होगी। वो तो सब ठीक है बच्चा, हम बद्रीनाथ जा रहे हैं। बाबा तुम बेखटके होकर राज करो। रुकिए महाराज। जय बाबा भोलेनाथ की। रुकिए महाराज, महाराज रुकिए महाराज। चंद्रावल डोले में बैठी, रंग महल में पहुंची जात, जो कुछ बीता सागर ताल पर, सारा हाल दिया समझा, चीजें पहचानी मल्ला ने, धक्का लगा कलेजे जाए, आला उदल जोगी बनकर गढ़ मोहबे में पहुंचे जाए, तेरी भुजरिया श्री ताल में, सारा नेंग दिया करवा, तेरी माथे की फूट गई क्या, तूने क्या पहचाना ना ठीक, अरे मेरी अकल बिगड़ गई उस दिन जब महलों में पहुंचे आए, जमी रसोई गए महलों में, मैंने कोई पहचाना ना है। सुनकर बातें फिर माता की, ब्रह्मा खड़ा खड़ा पछताए, ब्रह्मा चढ़ गया घोड़े पर, वर पलकी देर लगाई ना। माता जी, भुजरियों के नेक में जोगियों ने मुझे सामग्री दी है, कंगन, कड़े, अंगूठी और मोहन माला। अरे ये तो अपनी खानदानी चीजें हैं, इन्हें तो मैंने आला उदल, विजय से, वीर से और इंदर लाखन को दिया था। तो क्या मैं साधु के वेश में आए थे? मेरे तो भाग ही फूट गए जो मैं उन्हें पहचान नहीं पाई, और मैंने भोजन कराया फिर भी नहीं जान पाई। इसके मायने वो जोगी के वेश में आए और हमारी भुजरियां सिरवा कर चले गए। बेटा ब्रह्मा रोको उन्हें। जो क्या माता, कीड़ लगाती है घोड़े को, घोड़ा उड़ा हवा में जाए, जोगी नजर पड़े ब्रह्मा को, एकदम नीचे उतरा जाए, आगा रोक लिया ब्रह्मा ने, हाथ जोड़ कर कहा सुना, मुझ दुश्मन की आंख फूट गई, मैंने कोई पहचाना ना, कौली बरली है उदल की और छाती से लिया लगा, गोद उठाया विजय सिंह को, वीर सिंह ली ना पुचकार, राम बना बे सो बन जावे और बिगड़ी बनते बन जाए, बिगड़ के बन गई बनावरों की ऐसे सबकी दे बना, बिगड़ के बन गई बना फरों की, ऐसे सबकी दे बना, बिगड़ के बन गई बना फरों की।